अल्लाह वालों, राम वालों, अपने मजहब को सियासत से बचा लो। ये हमारे पास पीस है, इसका जो डाया है वो 50 का डाया है। टोटल इसकी जो लेंथ है वो 117 इसकी लेंथ है। और जो हमने इसको कट करना है, यहाँ से यहाँ टेपर करना है, फिर फ्लैट, फिर टेपर करना है, उसके बाद फिर टेपर है और फिर फ्लैट है। कहने का मतलब ये टर्निंग और स्टेप टेपर में आपका प्रोग्राम बनेगा। आइए इसका प्रोग्राम बनाते हैं। राइट क्लिक, उसके बाद लेफ्ट क्लिक करके एडिट पे क्लिक कीजिए, फिर खाली जगह पे क्लिक क्लिक, फिर एरो पे क्लिक, उसके बाद 3D व्यू पे क्लिक। अब टूल इसका सेम ही है, वर्क पीस सेट करो इसका। डायग्राम देखिए, टोटल लेंथ 117 है, टोटल डाया 50 है। कटिंग हमने कहां तक की? कटिंग हमने 103 तक की। इसको 105 या 106 हम बाहर रख देते हैं ताकि हमारा टूल चक के साथ टकराए ना। प्रोग्राम में जाके यहाँ पे लिखिए एंटर एंटर एंटर। टोटल है लेंथ 117, एंटर। टोटल डाया है 50, एंटर। यहाँ पर रख लीजिए आप 107, एंटर। ठीक है जी। ब्लैंक जगह पे क्लिक करके अलार्म के साथ एरो पे क्लिक कीजिए, ग्राफ पे क्लिक, फिर सिमुलेशन पे क्लिक, उसके बाद रीसेट पे क्लिक, उसके बाद स्टार्ट। ये आपका प्रोग्राम बनके तैयार हो गया। फ्रंट से अगर देखोगे तो आपका पीस इस तरह से बन गया। ठीक है जी। अब जो हम नेक्स्ट ऑपरेशन करेंगे उसमें आपको बताएंगे कि अगर एंगल या डिग्री में कोई वैल्यू आ गई तो उसकी एंगल की वैल्यू कैसे पता करनी है और उसका टेपर का जो प्रोग्राम है वो कैसे बनेगा।